विशाल जी, ये हस्ती भी ऐसी है सुर में। हाँ मतलब ये यौन भी कर रही है तो राग यौनवंती क्या है, ये क्या तरीका है? कुछ बोलिए। ये देखो बोलती भी है सुर में। कहाँ ये नॉर्मल है? हंसिए एक और बार। और उसमें भी हरकत है सबा। उसमें भी एक हरकत। ये क्या था? ये पिकअप है, गोइंग इनटू द अंतरा। अब अंतरा बनेगा। ये अरे क्या पर्पसली कर रहे हैं ताकि हम बुरे लगे? अरे मैंने कुछ किया ही नहीं। ये भी अरे मैंने कुछ किया ही नहीं। किया ही नहीं है ना? अरे मैंने कुछ किया ही नहीं। मेरी रैगिंग कर रहे हो यार। मीका जी चले गए। इंडियन आइडल आज रात 8:30 बजे सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविजन और सोनी लिव पर। For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.